गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन टू श्री नारायणा विद्यालय कन्हान ऑनलाइन क्लास. सब्जेक्ट इंग्लिश बाल भारती स्टैंडर्ड 5th. सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट टेक आउट पेज नंबर 5 फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक. लेसन नंबर 3, बी अ गुड लिसनर. सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट टेल मी, व्हाट डू यू मीन बाय अ गुड लिसनर? लिसनर मीन्स अ पर्सन, दोज हु लिसन्स, है ना, सुनने वाला पर्सन. जैसा कि हम अपने दिन भर में कई लोगों से बातचीत करते हैं, अपने पेरेंट्स से, स्कूल में हम टीचर से बात करते हैं, अपने फ्रेंड से बात करते हैं, गॉट इट? सो हम कई सारी चीज़ें सुनते हैं. सो इन नाउ इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू फाइंड आउट दैट व्हाट आर द इम्पॉर्टेंस एंड व्हाट आर द क्वालिटीज ऑफ अ गुड लिसनर. सो लेट्स स्टार्ट. इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू बी अ गुड लिसनर. इट मीन्स दैट वेन एवर यू आर लिसनिंग, यू हैव टू बी लिसन द थिंग्स वेरी अटेंटिवली. अटेंटिवली मीन्स ध्यान से सुनना. जब भी आप किसी की बातें सुनते हैं तो आपको ध्यान से सुनना है कि सामने वाला पर्सन क्या कह रहा है. ओके, यू हैव टू लिसन देयर प्रोनाउंसिएशन, यू हैव टू लिसन देयर वर्ड्स, वॉट दे आर सेइंग. When you are learning a language or when you are dealing with other people, so it is very important for a good listener. Whether you are learning a new language, चाहे आप कोई new language सीख रहे हो या फिर आप किसी person से बात कर रहे हो other person से, so you have to be listen the things very carefully, very attentively. Are you a good listener? So this is the question for you, that are you a good listener? क्या आप एक good listener हैं? You can find it out with the help of the following questions. So here are some questions that are given. From that you will be able to find out that are you a good listener. So let's see what are the questions here. 1. When you are listening to someone, do you look at the person or do you turn your head away or toy with something else? So first question is saying what? That when you are listening to someone, जब आप किसी की बातें सुन रहे हो तो आप क्या करते हैं? Do you look at the person? क्या आप उस person के सामने नज़र मिला के देखते हैं या फिर आप अपना head turn करके इधर उधर देखते हैं या किसी toys के साथ खेल रहे होते हैं? So this is the first question. So the answer is good listeners look at the speaker. So here is the first quality of a good listener is what? That good listener always look at the speaker. Hai na? Speaker means the person that are speaking, jo baat kar raha hai humse. हम जब उसकी बातें सुनते हैं तो हमें उनकी नज़रों में देखना है. ये नहीं कि इधर उधर देख रहे हैं, है ना, नॉट शोइंग द इंटरेस्ट. दिस इज दैट यू हैव टू बी लुक एट द स्पीकर. नाउ सेकेंड क्वेश्चन इज सेइंग, डू यू पे अटेंशन टू व्हाट द स्पीकर इज सेइंग? सो सेकेंड क्वेश्चन इज व्हाट? दैट डू यू पे अटेंशन What the speaker is saying, क्या speaker कह रहा है, क्या उसको आप ध्यान से सुनते हैं? So the answer is, good listeners pay close attention to the speaker. So this is the second quality, that good speaker always pay close attention to the speaker. Understood? हमेशा good listeners जो होता है वो speaker की बातों को हमेशा ध्यान से सुनता है. Now third, do you make any special efforts to understand the speaker? So the third question is saying that do you make any special effort? Means aap jab sunte hain samne wale speaker ki baatein sunte hain to aap kya apni taraf se kya effort karte hain us cheez ko sunne ke liye taki wo cheeze aapko acche se samajh mein aaye. So you have to answer this. So here are some of the things that will help you to understand the speaker better. So here some points are given, some things are given that will help you to understand the things very nicely and what the speaker is saying so that you can understand very better. So what are here? First, if you hear some new or unfamiliar words, try to guess their meaning from the context.
So if you hear some new words or meanings when the speaker is saying, so what's your responsibility? That you have to guess their meaning from the context. Context means through the topic. जो टॉपिक चल रहा है उसमें जो आपको वर्ड्स नहीं समझ में आ रहे हैं आप उसकी मीनिंग फाइंड आउट कर सकते हैं. सेकेंड, यू कैन ट्राई टू गेस व्हाट द स्पीकर विल से नेक्स्ट. सो द सेकेंड पॉइंट इज दैट यू कैन ऑल्सो ट्राई टू गेस व्हाट द स्पीकर इज ट्राइंग टू से द नेक्स्ट. थर्ड, try to keep listening even when you feel that you do not understand the speaker or even when you disagree with the speaker. So you have to try to continue to the listening about what the speaker is saying. Even you don't understand the topic, but you have to listen whether you disagree with the topic, what the speaker is saying. Wait for the speaker to finish what he is saying. Then you have to wait up to when the speaker finish that point. So up to that you have to wait. जब तक उनका जो टॉपिक है, स्पीकर जो कह रहा है, उनका टॉपिक खत्म नहीं हो जाता, तब तक आपको सुनना है. भले ही आपको उसमें कई बातें नहीं समझ में आ रही हैं, तब तक आपको लेकिन उनके कंप्लीट होते वक्त सुनना है. Then you can get your doubts clarified by asking polite question. And after finishing the topic, you can clarify your doubts. आपके जो भी doubts हैं आप वो clear कर सकते हैं, आप उनसे question पूछ सकते हैं, okay? But in a politely manner. What do you mean by polite? Means विनम्रता, जिसे हिंदी में कहते हैं. So your question will be very politely manner. Now next, do not feel shy or afraid to ask question if you do not understand what is being said. Put your question to the speaker politely. So while asking the question, you should not be very shy or afraid. है ना, आपको ना ही शर्माना है ना डरना है क्वेश्चन पूछते वक्त. ठीक है, आप अपना क्वेश्चन जो है वेरी पोलाइटली मैनर में पूछ सकते हैं. नेक्स्ट, समटाइम्स इट हेल्प्स टू नोट डाउन इम्पॉर्टेंट वर्ड्स और पॉइंट्स इवन एज यू लिसन. और आपने जो सुना है, जो आपने क्वेश्चन पूछा उसका जो आंसर आपको मिला है, आप उसके पॉइंट्स भी बना सकते हैं. ठीक है ना, बाय मेकिंग पॉइंट्स. लास्टली इट ऑल्सो हेल्प्स टू कीप थिंकिंग अबाउट वॉट यू हर्ड. और ये जो है और किसमें मदद करता है, ताकि आपने जो सुना है आपको सोचने में मदद करता है, जो आपने जो भी चीज़ें सुनी हैं. एंड देन यू मे ग्रैप द मीनिंग ऑफ डिफिकल्ट वर्ड ऑफ फ्रेज लेटर ऑन. ताकि आपने जो सुना है आप उस पर सोच विचार करें और आपको जो वर्ड्स और मीनिंग्स नहीं समझ में आए हैं, ताकि आप उसको बाद में ढूंढ भी सकते हैं. यू कैन सर्च द वर्ड्स दैट यू डोंट अंडरस्टैंड देयर मीनिंग्स. गॉट इट, वेदर द वर्ड और द फ्रेज. अंडरस्टूड? सो स्टूडेंट्स, हियर वी हैड सीन द क्वालिटीज एंड इम्पॉर्टेंस ऑफ अ गुड लिसनर. एज यू कैन सी हियर इन द पिक्चर, व्हाट इज शोन हियर, सी पिक्चर द्वारा भी समझाया गया है. यहाँ पर ये जो बॉय है वो गर्ल से कह रहा है, प्लीज ब्रिंग मी द वास दैट हैज पिंक रोजेज, इट्स ऑन द डाइनिंग टेबल. सो द बॉय इज सेइंग दैट प्लीज ब्रिंग मी द वास दैट हैज पिंक रोजेज. सो दिस इज द फर्स्ट सेंटेंस, इट्स ऑन द डाइनिंग टेबल. नाउ द गर्ल इज सर्चिंग दैट what the mean of a vase. ठीक है, वो कैसे पहचानती है vase means, जैसा कि यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए हुए हैं. vase means a bed of roses, पहला है ये बता रहा है. second, a kind of pot जिसमें कि pink roses लगे हैं. third, a frock जिसमें pink roses बने हुए हैं. तो वो girl कैसे पहचानेगी, क्योंकि boy ने बोला है the vase that has pink roses, but second sentence जो बताता है it's on the dining table. So उससे ये पता चलता है कि इन तीनों ऑप्शन में से कौन सा होना चाहिए. वो बेड ऑफ roses तो डाइनिंग टेबल पे हो नहीं सकता, फ्रॉक भी हो नहीं सकता, तो ऑप्शन कौन सा बचा, सेकेंड वन, पॉट, दैट अ काइंड ऑफ पॉट दैट इज हैविंग अ पिंक roses. तब जाके वो गर्ल ने पहचाना. सो इसी तरीके से फ्रॉम दी कॉन्टेक्स्ट
you can find out the word or the meaning, what the speaker is saying. Got it? So in this way, we had finished the explanation of this lesson. I hope you had understood. Okay? Thank you.